एसएसडी लग रही है आपकी साटा एसएसडी है सैमसंग की, 2 लगेगी साटा एसएसडी, 500 जीबी का एमबी लगेगा, किंगसन कंपनी है, देख रहे होंगे आप। रैम है आपके पास, 2 रैम लगेगी इसमें 16 जीबी की DDR5 की। मदरबोर्ड का मॉडल आप देख सकते हैं, B760M गीगाबाइट का मॉडल है ये। कैबिनेट आपको वहाँ चलता 310 सी। बाकी आप बने रहे, आगे आपको बताएंगे कैसा लगेगा क्या। इसमें आप देख ही सकते हैं, हम कूलर मास्टर की ब्राउन सप्लाई लगा रहे थे, सप्लाई V3, और इसमें हम प्रोसेसर लगा रहे हैं तुम्हारा i7 40 जनरेशन, आप देख ही सकते हो। और बोर्ड हमारा B760M DS वाईफाई वाला मदरबोर्ड है, आप देख ही पा रहे हैं। इसमें 4 रैम स्लॉट है और 2 NVMe की स्लॉट है और एक ग्राफिक का स्लॉट है। के CPU की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। इसमें हम i7 40 जनरेशन का CPU लगा रहे हैं, तो इसमें हम स्टॉक कूलर ही लगाने वाले हैं, कोई भी बाहर से अदर कूलर नहीं लगाने वाले इस बिल्ड में। समझिए, कूलर भी हमने 2 रैम लगाई, सोशल कंपनी है, टेक्नोलॉजी ब्रांड में। टायरिंग में लगाया जाता है, हमेशा जैसे कि देखेंगे आप टायरिंग में लगाएंगे तो बाद में दिक्कत देगा, इसलिए पेयर के हिसाब से लगाया जाता है। एक स्लॉट टूटी, एक स्लॉट लगाया, एनवीएन में ये एमबीएन एसएसडी लगा रहे हैं। ये देख रहे होंगे 650 वाट मॉडल है आपका, ये देख MPE6 दिखाई दे रहा होगा। यहाँ से कवर है। सबसे जरूरी बात, सप्लाई लगाते समय हमेशा ध्यान दें, अपना महीना करें 500 जीबी की सैमसंग की, 500 जीबी सैमसंग, इसको बोलते हैं अनबॉक्स। ये ऐसे 500 जीबी सैमसंग। सैमसंग की 8070 ईवो अभी इसमें फिक्स करेंगे।